हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रिया सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, फ्रिज को बार बार खोलने और बंद करने से कई बार फ्रिज में लगी ये जो हैंडल है ये लूज हो जाती है। जब हम फ्रिज की ये जो हैंडल को पकड़कर दरवाज़ा को खोलते हैं या बंद करते हैं तो उसके बाद कई बार ऐसा होता है कि ये जो हैंडल है ये लूज हो जाती है, हिलती है। इसको हम कैसे टाइट कर सकेंगे इसके बारे में देखते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें चाहिए एक पेचकस, जो कि यहाँ पर हैंडल के ऊपर ये कवरिंग है। हम इसको पहले निकालेंगे। तो ये बिल्कुल सिंपल सी एक लॉक जैसा ही रहता है। इसको बिल्कुल पेचकस से हम इस तरह से निकाल सकते हैं। दोस्तों, ये थोड़ा सा नाजुक होती है, इसको थोड़ा प्यार से निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हम हैंडल के ऊपर ये जो कवर लगी होती है उसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, हैंडल पे हम देख सकते हैं कि इसमें सिंपल सी 2 स्क्रू लगी हुई है। इसे हम पेचकस से थोड़ी सी टाइट कर लेंगे। तो दोनों स्क्रू को हम टाइट कर लेंगे, जिससे यहाँ पर फ्रिज में लगी जो हैंडल है वो अच्छे से टाइट हो जाएगी। दोस्तों, टाइट करने के बाद हम सिंपल इसको लगा सकते हैं। तो इस तरह से इसको अंदर की तरफ हमें पुश करनी है, दबानी है। दबने से तो दोस्तों, इस तरह से हम फ्रिज के हैंडल जो लूज हो गई थी उसे टाइट कर सकते हैं। हमारी वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अपनों के साथ शेयर कीजिए। हम फिर मिलेंगे फ्रिज से जुड़ी एक नई वीडियो में।